Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon. Be prepared. व्लॉग में ले रहे तुम? रुक रुक दोनों भी मर गए। देख अरे मेरे पास हेल्प नहीं था तो क्या करूं? कोई भी हेल्प नहीं करते। चल एग्जिट हो जा। अरे जाने दे रहे, एग्जिट हो जाना, फिर से खेलेंगे। क्या हो रहा?
क्यों? क्या पता हम तीनों अलग अलग होते, पर मैंने तो वो पहन रखा था ना, बाबा जी का आशीर्वाद था मेरे साथ तो। Welcome to PUBG और मैं Mobile. लेट गया भूरी घास में, और भूरी अब घास तो देखना इतनी भयंकर है ना भाई साहब, यस सेशन अब उसे हो पता रहा ही है नहीं चलता। 75% कोई हेल्थ कहे भी भाई ठीक है कि हम हवा से ही एडब्ल्यू नहीं कान नहीं पेट पे मारी उसने नहीं सर हेडशॉट मारा है पेट पे मारता तो मैं मान लेता है हेडशॉट में कैसे मर गया फिर लेवल तो तुम स्पेक्टेट करा करो क्या इसे स्पेक्टेट करना है तुम्हें वही तो नहीं पर मेरे को लगा कि 75 हेल्थ थी पर एक डंडी तो छूटनी चाहिए थी अबे तो हेलमेट में तो कुछ होता ही नहीं जैकेट पे तो कार्नेटेड है कुछ असर ही नहीं होगा एक में तो सवाल नहीं होता कि मैं मरा गया था मुझे समझ नहीं आया पर मैंने कहा चलो हेडशॉट मैंने मार दिया तो वीणा के साथ जाओगे क्या हाँ इस बार मरने के बाद ना मैं स्पेक्टेट का ऑप्शन भी नहीं है मेरा एग्जिट का ऑप्शन है वीणा पटौदी, कई बार होता है ये वीणा के वीणा साथ जाना है पटौदी से। ओ माय गॉड अरे नहीं हाँ हाँ, तो पटौदी पटौदी तो है से भाई है। थी वीणा शॉकिंग नहीं है पटौदी शॉकिंग है कहाँ से है ओहो नवाब साहब और पटौदी तो क्यों लिखा हुआ है? अरे हो सकता है नंबर गया ही। अच्छा, नवाब है भाई हमारी मंजिल है कौन सी खो गया मैं ये छोटे से दोनों का मेरे घुमा सकते हैं कोई आसपास नहीं हम कहाँ चलो पकड़ो तुमने पीछे तो घूम गए बिरयानी वो तुम्हें घंटियां कैसे नहीं मिल रही भाई इस गेम में वो हाथ धो रखी है कि गेम में 4-4 घंटियां मिल रही परेशान हो गया मैं घंटे उठा ओ भाई इतने गेम के बाद अब मेरे को एसकेएस दिखाई दी इस गेम में मैप में डीपी नहीं है इसमें एसकेएस मेरे को अभी तो दिखाई दी जब से खेल रहा हूँ तब से दिखी नहीं थी ना म्यूटेंट नहीं आई ना वो भी आनी थी वो भी नहीं आई ना G3 ना आनी थी वो आई नहीं दोनों G360 तो बहुत जबरदस्त गन है 5.5 है टक्कर की है हाँ हाँ है एसकेएस 5.5 गन है वो यार लगती है एमपी जैसी है ये तो मैं ये ऐड कर लूंगा पिक कर लो इसमें तो पूछने की जरूरत ही नहीं क्या तुम्हारे हाँ 4x है पीछे से आते रहते बैकग्राउंड तुम बंदे हैं हाँ अरे बंदे हैं आते ही नहीं क्या नहीं मानने चैन हेलो हाँ चले गए दोनों के दोनों हेलो, अबे बंदे नहीं मानने क्या कहाँ घूम रहे हो आवाज ही नहीं आ रही तुम्हें हमने पहले यार कहाँ पे है बता, सामान देख रहा था मैं तो हल्का फुल्का। अच्छा, गाड़ी लेके जाएंगे ना बंदे मारने? 240 के आसपास है ज्यादा दूर भी नहीं है बंदे चलो गाड़ी ले, यहाँ पता नहीं किस लड़ाई हो रही है गाड़ी लेके जाना है, चल बंदे मारने। अच्छा सिर्फ गाड़ी लेके बैठ जाओ तो बाउंड्री चाहिए आ जाओ, आ लिया आ लिया आ लिया
इधर थे यार, 240 के आसपास चल रही थी गोलियां। उसे भी है ही नहीं भाई, अभी एक क्या है बस यूज कर रहा हूँ। हाँ भाई। आ गया अरे क्या घर के कहते हैं, क्या बाहर है। नंबर है इसका? नंबर 3, एज कितनी है तेरी? 5 साल। अरे वाह। अरे हाँ मजा ही आ जाएगा। अरे माइकल है। अच्छा नहीं तेरा यार लड़कियों कहीं वाला नाम क्यों है? कहीं घरों में है या तो शायद, फिर पता नहीं कहाँ गया। यहाँ पे ही होगा, मैं सी गाड़ी ठोकता हूँ साले। इसके लिए क्या? अबे अच्छा, कैसे ही खेला हूँ। इस घर में नहीं भाई, इन घरों में नहीं, पीछे वाले घरों में था। पीछे पीछे, हाँ चला। नहीं पीछे। रोक। मुझे बताया आज चलेगा तो अरे दिखने तो हमें भी। सचिन साला बहुत चिढ़ता है, फिर जुट जाता है, हमें नहीं घुसने देता। फिर ले भाई, 4x किसे चाहिए था? देख रहे ले ले नंबर। 8x चाहिए? आप करो देख ले। किसी को 8x चाहिए मेरे से ले लेना, मेरे पे मेरे हाथों में है भाई, मैं देने आ रहा हूँ। ऊपर इधर ऊपर ही लेके आ रहा हूँ ना। ये नहीं। बच्चे बच्चे बच्ची के यार पहले इतना भारी क्यों हो रहा है मेरा? कितनी लड़ाई थी थोड़ी देर पहले मेरा प्लेयर बाहर निकाल रहा है बस तरीका रहेगा। हमारे लास्ट टाइम लड़ाई लेके गई है। क्या बात कर रहा है? कोई गोली चल रही है। 130 इसको जिसमें गन डाले हो ना, हमें क्या पता। चलो भैया मेरा गज्जू तो अकेला ही पहुंच गया यार। अकेला में तुम्हारे पास है ना। हौसले बहुत बुलंद दे रखे हैं क्या? मैंने एक ही 140। आजा फिर चल। गाड़ी से नहीं जा रहे हम। हाँ गाड़ी ले लेना, दूसरा गाड़ी में। तो गाड़ी कहाँ गई? ले- 11 साल का था। चलो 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 चलो। लेकिन 140 किधर ले आ रहा है? गोली चला रहा था पीछे। यार नीचे से गप्पा। हाँ इधर ही जाना है, बस यहीं रोक दे घर के बाद जरा, क्योंकि बीच में मत रोके कर घर के। दो बंदे हैं इधर इनके। ये 4 बंदे हैं। ये गया। कहाँ पे हैं? ऊपर है सब। एक रह रहा है। मर गए सब। उठाओ, क्या चाहिए सबको? उठाओ जी भर के। एक रह रहा है गज्जू, वो तेरे को ना खा जाए। ले ले। एक बंदा रह रहा है। भारी है। सिक्स कहाँ गया? अरे मेरे पे नहीं है भाई 6।
मेरे पे नहीं है भाई 6 8 ले लो जिसको चाहिए। 8 ले लो। हाँ ये ठीक तो है। गाड़ी आ गई। 7.6 दूसरी गाड़ी कहाँ हमारी? चलो बैठो। जल्दी क्या गाड़ी निकाल। गाड़ी वो निकाल बंदा के तो बोलो। मारो पहले। निकाल गाड़ी। एक बंदा मारने हमारी की रह गाड़ी रहा लेके था। मोड़ के ले आओ अपना। हमारी गाड़ी ले। चल चल चल। बैठ। चल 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 एक बंदा मर गया वो। वही तो ले गया। बे हमारी कैसे ले जाएगा, हमारी तो यही है। चलो भागा उनके पीछे। अरे दो लाए थे हम, एक ले गया। सर्कल 2 में लाए थे चलते हैं हम। यार। हाँ दो, मैं एक मैं लाया था, एक सचिन लाया था ना। वो जा रहा, वो जा रहा, वो जा रहा। चलो भागा भागा भागा, सीधा भागा। लेफ्ट की तरफ जा रहा है आगे थोड़ा सा। ठीक है, वो तो मारना नहीं, मजा आ जाएगा मारने में। चल भागा भागा, सीधा भागा। राइट से बिल्कुल जैसे ही गया है। पेट्रोल खत्म हो जाएगा, बहुत चलाई और किसी दी वो। कहाँ है? पेट्रोल खत्म होने पर मिल जाएगा, आ जाएगा। जहाँ जिप्सी दिखे ना हमारी समझना। छोड़ते हैं यार, इधर देखो। नहीं स्मूथ है। नहीं गेम यहाँ रेस्ट कर लेते हैं यार। मुझे यार वो बंदा नहीं हाँ मारना। रे। बंदा कौन से कौन से रोक दे, अब ये रोक रहा है तो। वो हम हैं कहाँ पे? अरे हम तो बड़ी गंदी जगह पे हैं। लो 4x किसी और को भी चाहिए। अब क्या करोगे 4x पर तुम? चल गया एक साथ एक की जरूरत है नहीं। क्या? ध्यान से आसपास बंदे हो सकते हैं, थोड़ा सेफ है। क्या मिला यार? अच्छा। एक भी किल नहीं आ रही है। डैमेज बढ़ रहा है बस। अरे ऐसे क्या था इसके बाद? ऐसे क्या चलाएंगे आज? चार का स्कोप है इधर। चार का स्कोप है इधर, दो स्कोप है जहाँ पे। वेट चाहिए किसी को तो वेट मिलेगा, मेरे से खाली पड़ा है मेरे पे। I got supplies. नहीं चाहिए, सब पे हो गए अब पूरे। सचिन 8 चाहिए 8। नहीं 8 मुझे दे दे। तेरे पे है क्या स्नाइपर? मेरे पे मिनी है ना। हाँ I 9 got गोली है नहीं मेरे supplies. पीछे। 9 गोली। क्या कर रहा है यार ये बंदा? मेरे हाथ पकड़ भाई यार, ये मेरे पीछे पड़ गया भाई। बॉट पड़ गया तेरे पीछे में। वो घंटे में ले। अब तो किसी को नहीं चाहिए ना 8x। एक्सटेंडेड मैगजीन चाहिए किसी को स्नाइपर की? ये तो मिनी की आवाज है। भाई यार क्या वो देते ना एक्सटेंड वाला हो किसी पे। एक्सटेंडेड सप्रेसर। एक्सटेंडेड मैगजीन। चल मेरे से ले ले, मैं स्नाइपर का लगा लूंगा, तू यार का लगा ले। आजा भाई, आजा भाई, 5.56 पड़ी है, किसी को चाहिए? आजा भाई, आजा ना, मुझे दे दे, मैं मिनी में लगाऊंगा। 5.56 नहीं
चलो फिर बंदो मारने चलो भाई बीच में। 31 बंदे यार क्या खेल रहे हैं हम गंदा गेम। 31 जिंदा अभी तक बताओ। चारों साल होता घंटी का क्या काम है मुझे समझ नहीं आ रहा बस। इसमें सब समझ। तो घंटी ना जब पता चलेगा तो जब तेरे को स्नाइपर वो दिलाएगी ग्लेशियर। फ्लैश हाइडर चाहिए। ग्लेशियर हम फिर ठीक है, ये ले अंदर ये ले ये ले। कहाँ लूं? कंपनसेटर लगाओ पहले सबके सब अपनी बनेंगे। चल ड्रॉप पे चलना भाई। ड्रॉप पे चलना। पेट्रोल था यार यहाँ किसी घर में। तो यार तो कुछ नहीं है। पेट्रोल मिला। लेने जा रहा हूँ देखता हूँ। पेट्रोल नहीं है उसमें। अरे है बहुत है। मिल गया पेट्रोल यहाँ से। रोक अबे इंजेक्ट डालने दो। चल कहाँ गिरी है? पता नहीं। नीचे नहीं सर्कल में लगा वहीं कहीं ड्रॉप। बहुत ड्रॉप होंगे यार। हाँ सही। बोरी ओ बंदा है रुक जा। कहाँ है? नहीं है रोक। चल। नहीं है। तो सचिन यार गलत कॉल मत दे। अरे मेरे को बिजली से चमकी ना। अंदर आ गया। मैं उतर जाता हूँ चलती गाड़ी से नीचे डर के मारे। बीच में लेके क्या है? जहाँ बिल्कुल बीच में। यहाँ पे मेहंदीपुर। जीनो पार्क। भाई साहब पेट्रोल भरी जाओ। पहले ढंग की जगह रोको बस रोक दे। यहीं गिरेगी यार सप्लाई। 1 पर गया चलो रुकते हैं थोड़ी देर। चलो बस। और सप्लाई नहीं लूटेंगे हम। यहीं रुके रहेंगे बस इंतजार करेंगे सब। जाना नहीं कहीं भी। चला ऊपर पत्थर के ऊपर जगह मिल गया चढ़ने की कहीं से मिल गई। मैं कि नहीं कर पा रहा था। गोली ना चलाएं। हाँ नंबर क्या हो गया? ज्यादा पड़ेगी क्या 5.5 किसी पे? गाड़ी आ गई। गाड़ी आ गई। मारो। ऑल डेड। ये किस्मत कितनी खराब थी ना। कितनी गाली दे रही है इनसे। ये क्या ये तो बता रहे। इन्हें पता ही नहीं था मैं मिनी पीछे है। बैठा हुआ। भाई मिनी है इस पे। भाई मैं तो दिन में चाहिए और कुछ नहीं चाहिए तुम सब ले लो। मैं घूम ले रहा था यार। डेमो मैंने ले लिया है। नहीं किसी को अब कुछ ले मैं 6x छोड़ रहा हूँ। मिनी है। अब मिनी कितनी है? 4x छोड़ रहा हूँ। ये छोड़ रहा हूँ। 6x है यहाँ। मिनी है। 7.6 छोड़ रहा हूँ। मेरे वो तीनों के परिवार ही ढेर हो गया। 7.6 कैसे मरे हैं ना। अब ये खड़े रहेंगे। अब बताओ पर मुझे बंदूक है इसमें। कोई बंदूक नहीं थी।
नहीं अगर तुम सब छोड़ दे आप। मिनी है। तो कितने स्पेस में क्या करूँ? चलो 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 और क्या, हम क्या करने आए हैं? चलो पहुंचो आराम डायरेक्शन में गिर रहा है भाई। गाड़ी फटी हुई है ना, इसे उठा लो। ठीक है। हमारी गाड़ी क्यों थी? हाँ ये रहा भाई, ऊपर ही है। रुक जा बैठो। जा। चलो भाई आ जाओ गाड़ी लेके। काय गाड़ी? गाड़ी जहां खड़ी करी थी तुमने। ला रहा हूँ ना। तुम तो भाई सब साथ टाइम चले। तो गाड़ी की जाने का कम से कम मेरे को। ओए रुक जा, रुक जा। ओ ड्रॉप पे, ड्रॉप पे। लूटेड़ा भाग जाओ वहाँ से। देख ये 40 की साइड है, 40 की साइड में। नहीं ड्रॉप पे बंदे हैं इधर आसपास में। बस आ नहीं रहे नहीं आ रहे भाई। बंदे। बंदे आसपास में, इसका मतलब। मुझे यार वो दियो। हट जा, हट जा, हट जा। यहाँ पे Enemies ahead! और वो मार रहे हैं इधर किसी को। कजो हम गलत गलत उसमें हैं, गलत हाँ फिर डायरेक्शन में हैं। वो तो मर गया। कोई बंदा आ जाएगा। कजो हमारी डायरेक्शन बड़ी गलत है भाई। पत्थर के पीछे आ जाओ, कोई मारे तो। अब यार पत्थर पे चल रहा है ना। रुक जा, हम सही हैं, रुक जा। मैं देख पा रहा हूँ उधर एक डाउन हो रखा है। एक ही दिखा है और वो मेरे रेंज से बाहर हो गई। गज्जू या तो हमें भाई पूरा साउथ की साइड से होके जाना पड़ेगा या फिर पूरा नॉर्थ साइड से, क्योंकि वो किसी बंदे को एक साउथ की साइड मारते थे। कमर लगा ले। बंदे 9 गाड़ी में बंदे तो बचे हैं यार, यहीं तो लड़ाई होनी है। सही जगह थे हम। आगे क्यों जा रहे हो? फिर रुक जाओ। गाड़ी आ गई। कुत्ते की तरह चालू हो जाना ये रही। वो चली गई। चल चल, ओ उधर मत जा गज्जू, आगे मत जा। हम दो अभी दो एक में दो गोली धरी है मैंने। मिनी गाड़ी सर्कल के बाहर थी। जो ईस्ट वाले घर है ना, ईस्ट पे जो घर है दो, हाँ हाँ उनमें बंदे हैं। छत पे गाड़ी है इधर, गाड़ी। आओ गाड़ी वापस आ तेरी जाओ। साइड आई है, तेरी साइड। पता है मेरे को, मैं इसी को देख रहा हूँ। कार 98 कौन ले रहा है तुम पे? कोई नहीं है तुम पे कार 98 ले रहा है कोई यार। हमारे पे। अरे कोई नहीं। मैं वो कह रहा था मैं मार रहा ले। गाड़ी में बैठा हुआ था, इस गाड़ी में। Enemies ahead! इसे रिवाइव करो। जब घरों में बंदे हैं यार, हमें डायरेक्शन चेंज करनी पड़ेगी। या फिर सही है हमारी सर्कल तो यहीं मिले, पीछे से नहीं, बस हमारे पीछे कोई नहीं होना चाहिए। भाई साहब एक गोली और लग जाती है ना इसके एसकेएस की। भाई अलग अलग मर गोले जाते हैं। चलाओ ना, कंफ्यूज करो। उधर देखेगा कोई, उधर देखेगा, सभी बंदे मरेंगे। मेरे को दिख नहीं पा रहा यार। आपका स्कोप नहीं गिर रहा। अच्छा है। ओए मार रहा हूँ, वो बंदा इसके पीछे, डब्बे के पीछे। Enemies इस ahead! डब्बे के पीछे एक बंदा है, वो कार 98 वाला। सारा डब्बे के पीछे है। सर्कल में ध्यान से। तेरे पे मारा है ग्रेनेड। मेरे पे नहीं पड़ा। कोई लेफ्ट से पक्का पुश करेगा यार। पूरे लेफ्ट से होके चल ले। मैं लेफ्ट पे तो बंदे गई है।
तो राइट से होके चल रहे हैं। वो दोनों डाउन। देख यार वो कार 98 वाला में। रज्जू किस जगह पे बंदा? मेरे पेड़ तोड़ देना इसका। एक डाउन हो गया इनका बंदा। आ रहा है गज्जू तेरे पास। बंदा डब्बे के पीछे से पत्थर के पीछे आ गया। रुक जा, मैं ग्रेनेड मारता हूँ। रुक जा, आगे मत जा। कोई नहीं। डब्बे के पीछे। वो है ना, भाग रहा है वो। मार दिया। तो मत भाई। डेड डेड डेड। दो बंदे बचे हैं दो वो। बंदे बचे हैं लेफ्ट में। लाइफ फुल कर गज्जू। एक वो गाड़ी लेके जो गए हैं वो कहाँ है? वो भाई हमारे पीछे की साइड से गए हैं। देख सप्लाई गिरी हुई है आगे, वहीं गए होंगे वो घूम के। भाई कौन ले रहा है इसको? अरे वो घूम के भाई बंदे ऐसे। हमें आगे जाना है भाई अब। भाई हम सही मैं घरों तो जगह। की अंदर हूँ साइड जाना सर्कल है में हमें। अभी। नहीं नहीं, पता नहीं यार कहाँ या वो भी आ सकते हैं यार ये जरूर। जगह सर्कल बीच में मिल जाए एकदम रुकवाना पड़े हम तो सही जगह पे गए। तो ऊपर गए। पीछे वाले से बच के भाई। मेरे को सिर्फ पीछे वाले का डर है। कौन कर रहा है? इस तरफ से है भाई वो। इधर से हाँ। तेरे पीछे से। मेरे पीछे से नहीं। अक्षित के। इसके आगे ही है पीछे पे। ओहो। मेरे को तो नहीं लग कौन रहा सा है? क्या। बम तुम फेंक रहे हो क्या? ना ना नहीं। या तो फिर लेटा हुआ है कोई। भाई किसी ने सूट पहन रखा है वो वाला। है। बहुत ध्यान हाँ से तो पक्का कोई घास वो में पहन होएगा के वो बैठा है हाँ। पक्का। बहुत ध्यान से देख। देख ड्रॉप कर। तू भाई साइड खड़ा हो। खड़ा हो। इसलिए पास होते तो मर जाते यार वो। मार था। घास में है यार वो। गया एक तो ओए दिख गया था। हो गया डाउन। ये पीछे था इधर। 160 की साइड इस गाड़ी के पास। Enemies सर्कल ahead! में आओ ए। मर गया ये तो। चलो। चलो कितने बजे? 2 बजे। एक। हाँ एक। हाँ एक एक बंदा बजे। बचा है। घरों में हो सकता है भाई वो। मिला क्या? नहीं। गाड़ी फोड़ रहा था। गोलियां बची रह जाएगी ना बहुत सारी क्या करूँगा। स्मोक। वहाँ चलो। सब यार का सप्रेसर उपरेसर बहुत चीजें थी ना। बस बम लेके आता हूँ। अबे सर्कल से मर गया वो। जीत गए। सर्कल से ही मर गया वो। यार ये कोई बात होती है। ये बात है कोई जिंदगी है। सर्कल से मर गया वो। उससे कितना मर गया? इतना डरा दी तुम अंदर नहीं आओ। यार अंदर ही नहीं आया इतनी गोली में। मतलब ना ज्यादा लोग मारे ना ज्यादा कुछ करा। अब भी मर गया यार।